नमस्कार, प्रणाम। आप लोग के बीच हम आए हैं पटुसा सिरप को रिव्यू करने के लिए, जो छः महीना से ऊपर के बच्चे में यूज की जाने वाली यह दवाई है। जिस बच्चे को सूखे खांसी होता है या अत्यधिक मात्रा में खांसी करते रहता है, उस ऐसे बच्चे में इसका यूज करना चाहिए। यूज करने का तरीका, 6 महीना से का अगर बच्चा है उसको 2.5 ml सुबह शाम दोपहर 3 बार दे सकते हैं अत्यधिक खांसी होने पर। 1 साल से ऊपर के बच्चा है तो 3.5 ml सुबह शाम दोपहर इसको आप दे सकते हैं।